हो ये के पीछे हमारे महाराष्ट्र का एक अनाजी पंत है वो उसको ये सब करने के लिए लगाता है है कौन 2013 में भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुआ मोहित कंबोज उसके बाद में भारतीय जनता पार्टी के टॉप नेता नेता तक उनकी जो जान पहचान और उनके साथ में घूमना फिरना उनके आदर सत्कार करना जिसको उठना बैठना बोलता है इतने टॉप के नेताओं के साथ में इनकी उठ बस होती है वो मोहित कंबोज मेरे ऊपर चार आरोप उसने लगाया है कि को और उसी दरमियान मैंने एक जी शिंदे को फोन, फोन दूसरा मेरे ऊपर आरोप लगाया है कि मैंने एक जी शिंदे को निवेदन दिया था कि आप मुझे अपने पार्टी में लीजिए उन्होंने तीसरा आरोप मुझे लगाया कि भास्कर यादव ने एक नाथ जी के साथ में जो बागी चालीस गए थे उनको फोन कर आप इतना जी शिंदे को मनाइए और मुझे पार्टी में ने गुवाहाटी का टिकट निकाल कर रखा था और भास्कर यादव ऐसा बोला कि जब तक आप मुझे अपने पार्टी में लेते नहीं अपने साथ में लेते नहीं तब तक मैं ये जगह छोड़ूंगा नहीं मैं मोहित कंबोज को आपके माध्यम से जाहिर आह्वान करता हूं और अगर तू सौ बाप की औलाद नहीं हो सौ बाप की औलाद नहीं हो तो इसमें का एक भी आरोप आप सिद्ध करके बताइए में से एक भी आरोप आप सिद्ध करके बताइए और मैं महाराष्ट्र राज्य के डिप्यूटी सीएम मिस्टर देवेंद्र फडणवीस को आह्वान देता हूं कल उनके बारे में दो तीन शब्द उनके बारे में तो दो तीन अपेक्षा अपेक्षा मैंने आपके चैनल के सामने जताया तो उन्होंने यह नाटक चालू किया अरे तुम्हारे पास पुलिस डिपार्टमेंट है तुम्हारे पास सेंट्रल गवर्नमेंट की एब, एब, तो इन्वेस्टिंग एजेंसी है, आप जांच तो छोड़ो, एक नाथ सिंधे को उसी महीने में पांच मरतबा जो मादप मेरे फोन हुए होंगे तो मैं सार्वजनिक रूप से इस्तीफा दे दूंगा और खुले अपने घर पे जाके खेती करूंगा बैठूंगा नहीं ऐसे जीवन में मेरा जीवन मैं एक कॉमन मैन हूँ सामान्य आदमी हूँ एक छोटे घराने का आदमी हूँ लेकिन मैंने अपने सिद्धांतों से अपने भूमिका से और जो मैं भूमिका लेता हूँ वो भूमिका से मैं कभी हटा नहीं उससे मैंने प्रताड़ना किया नहीं जरूर मैं, मैं, मेरे बारे में मुझे कुछ पार्टी पार्टी छोड़ने का नौबत आई थी पार्टी छोड़ के मैंने हिम्मत जताई है अरे तुम नहीं जता सकते हो मैंने राष्ट्र शिवसेना छोड़ी